माशाल्लाह से हमारे भाई आए वाले हैं। कहाँ से हैं अभी आप? मैं जाम से आया भाई। जाम कहाँ था ये? जाम मुखेड़ तालुके में जाम बोल के एक खेड़ा है माशाल्लाह, वहाँ से आए। तो ये क्या लिए नो बताओ जरा इधर तो ये चीनी मुर्गी के बच्चे लिए माशाल्लाह से। क्या नाम है आपका? मैं करण जोशी। करण जोशी। तुम्हारा नाम क्या है? अर्जुन जोशी। अर्जुन जोशी, करण जोशी माशाल्लाह से नो आए वाले अपने करे। तो कैसा रेट वगैरह अच्छा मिला भाई? रेट भी अच्छा मिला, एक नंबर में लगा के दिएगी? हिसाब से लगा के दिए भाई। क्या बोलेंगे अपनी पब्लिक को? इनके वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, फॉलो करो आईडी को और आओ अच्छा दीजिए।